तो गाइस बताना चाहूँगा इस प्रिंटर में क्या दिक्कत है, आपको बता दूँ। HP लेज़रजेट M1005 मल्टी फंक्शनल प्रिंटर, इसमें क्या है, एक साउंड की दिक्कत आ रही है, वो आपको बता देता हूँ। तो पहले इसको बंद कर लेता हूँ मैं। ये देखिए पावर केबल लगा दी मैंने। उसके बाद जब इसको ऑन कर रहे हैं हम, तो ये आवाज़ आ रही है दोस्तों। तो इस चीज़ को देखने के लिए हमें इस प्रिंटर को खोलना पड़ेगा, और जो गेयरिंग असम्बली होती है दोस्तों, वो जहाँ पे ये USB पोर्ट होता है उस साइड होती है। तो इस साइड से हमें इसको ओपन करना है, और इसकी जो गेयर असम्बली है उसको चेक करना पड़ेगा कि कहीं गेयर ख़राब तो नहीं हो गए हैं, या जो कुछ भी है उसको खोल के ही लगेगा पता। तो चलिए करते हैं इसको और खोलते हैं। और ये प्रिंटर है HP लेज़रजेट M1005 मल्टी फंक्शनल प्रिंटर। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगता है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक भी करें वीडियो को। और तो चलिए करते हैं, इसको खोलते हैं। देखिए दोस्तों, इसके जो ये स्क्रू खोलने के बाद इसको यहाँ पे इसको ऐसे ऊपर करना पड़ेगा यहाँ से, तब जाके ये खुलेगा। यहाँ पे एक लॉक लगा हुआ होता है, उसको अगर प्रेस करेंगे तो ये अंदर चला जाएगा, तो ये आसानी से खुल जाएगा। इसको ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे लॉजिक कार्ड लगा होता है। इसको खोल के इसके नीचे आपको ये जो गेयरिंग असम्बली यहाँ पे मिलेगी, तो ये स्क्रू यहाँ से खुलेंगे।
देखिए दोस्तों, ये होता है फॉर्मेटर कार्ड। इसके नीचे इसे भी खोलना पड़ेगा हमें, तो एक स्क्रू यहाँ पे लगा होता है। इसके नीचे आपको गियरिंग असेंबली मिलेगी, इसे भी हमें खोलना पड़ेगा। तो इसे खोलने के लिए हमें ये स्क्रू खोलने पड़ेंगे। देखिए, इसको भी अलग करना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, कई बार क्या होता है कि ये गियरिंग असेंबली होती है। ये कई बार क्या होता है कि ये जो व्हील होते हैं ये निकल गए होते हैं, इस करके भी ये कट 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 की आवाज़ करता है। तो अगर आपको लगता है कि ये निकल गया है तो इसको दोबारा लगा के रिफिक्स करके इसको बंद कर दीजिए। कई बार क्या होता है कि इसके जो ये दांत है ये घिस गए होते हैं, तो इस केस में इन व्हील्स को बदलना पड़ता है। तो सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो ये है, ये वाला जो हिस्सा है जो कड़कड़ की आवाज़ करता है मैक्सिमम, वो ये वाला हिस्सा होता है। तो एक बार इसको रिफिक्स करके लगा दीजिए सभी व्हील्स को। तो कुछ इस तरह से ये लगे होते हैं व्हील्स, मैं आपको दिखा दूं तो देखिए ये है व्हील्स, वो यहाँ पे लगा हुआ है और इन सभी व्हील्स का कॉम्बिनेशन बना हुआ है। इस करके कुछ व्हील्स जो होते हैं फ्यूजन असेंबली से आए होते हैं, कुछ पेज पिकअप के लिए आए होते हैं। तो इस करके सभी व्हील्स का जो है अपना अपना रोल है।
तो मैं पहले तो ये सजेस्ट करूँगा कि एक बार सभी व्हील्स को रिफिक्स करिए, उसके बाद इसको बंद करिए, उसको ऑन करके देखिए, अगर चल पड़ता तो ठीक है, अदरवाइज़ आपको आइडेंटिफाई करना है कि किस व्हील्स के जो दांत है वो घिस गए हैं, तो उसको चेंज करना होता है। फ़िलहाल मैं इसको रिफिक्स कर रहा हूँ। तो अभी दोस्तों मैं वीडियो पॉज करता हूँ, क्योंकि इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से फिट करने के बाद जब मैं इसको लगाऊंगा तो ये वाला जो हिस्सा है इसके ऊपर आना चाहिए और ये वाला हिस्सा स्प्रिंग के ऊपर आना चाहिए और बिल्कुल सीधे व्हील ये लगे हुए होने चाहिए। अगर थोड़ा सा भी टेढ़ा हुआ तो ये कड़कड़ की आवाज़ दोबारा फिर करेगा। थोड़ी देर के लिए मैं इसको पॉज करके इसको फिट कर लेता हूँ। तो इसको लगाने के बाद दोस्तों मैंने इस प्लेट को लगाया और सबसे पहले तो ये प्लेट लगाई, इसके सारे स्क्रू कस दिए मैंने। उसके बाद ये जो लॉजिक कार्ड होता है इसके नीचे एक प्लेट लगती है उसको लगाया। उसके बाद मैंने इसको कस दिया। तो इसी के बाद ये कनेक्शन कर दिया, स्कैनर का है, ये डिस्प्ले का है। और सारे कनेक्शन करने के बाद और फाइनली मैं इसको पैक करने के बाद आपको एक बार दिखा देता हूँ।